नमस्कार, ये है स्टोरिंग पैड और आज मैं आपको बताऊंगा इसे किस तरह से पहनते हैं। इस ब्लैक पोर्शन को आप अपने चिन पे लगाएंगे और अपने फेस के अकॉर्डिंगली इसे एडजस्ट करेंगे कुछ इस तरह। उसके बाद आप पीछे से भी आप इस तरह से एडजस्ट करेंगे। याद रखिएगा ये आपके चिन से चिपका है ताकि आप स्नोर ना करें।